नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आयुर्वेद के अनुसार हमारे शरीर में 3 दोष होते हैं, वात, पित्त और कफ, यानी छाती से ऊपर की बीमारी। तो आज का टॉपिक है कफ दोष। तो सबसे पहले जानेंगे इसके क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो पहला लक्षण है बलगम, दूसरा है सर्दी जुकाम, तीसरा है खांसी और चौथा है श्वास लेने में परेशानी। स्टार्टिंग में ये 4 आपको लक्षण दिखाई देंगे। अगर समय रहते इनको ठीक न किया जाए तो ये प्रमुख 7 बीमारियों में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसमें पहला है सर्दी जुकाम, खांसी, दमा, टीबी, अस्थमा और निमोनिया। तो इससे आगे की जानकारी के लिए अगला वीडियो देखना ना भूलें। सुनने के लिए थैंक यू।